अपनी 1000 की कार है। जब बैटमैन स्पाइडर में स्पीड से होके गई ना, और ये जुपिटर के ये देखो कितनी स्पीड से गई, और ये कंटेनर इसको भी अभी तक लेंगे, ये देखो कितनी स्पीड से गई, वाह फ्यूल तो भरी गैस में। और ये टम्पर ट्रक इसको भी देखो टक्कर मारी, कितनी दूर जाके टक्कर मार दी। और ये देखो आर्मी की जीप है इसमें, ये देखो इसकी टक्कर मारो कितनी दूर जाके गई है। क्या बात है ना, इतनी अब चलेगी मेट्रो ट्रेन और 100 स्पीड में चलेगी। ये देखो कितनी स्पीड में, कहीं उतर ही ना जाए। ओहो ये देखो रुक गई, चलो फिर से चला देते, कोई बात नहीं। ओहो क्या स्पीड से चल रही, देखो जरा। और ये भी जिससे कि टक्कर नहीं होता है ना। और कौन सी गाड़ी हम करेंगे, अभी ट्रेन देखो चल रही है ना, ट्रेन के साथ ही अंदर करेंगे और बचाएंगे कि ट्रेन टक्कर नहीं मारे, ठीक है। और ये और अब कौन सी गाड़ी, ये वाली क्रेटा कार को अंदर करेंगे। ओ ये क्या जंप लगाई कार ने ना, ओ वो। और ये देखो ये अपना मिनी ऊपर से उड़ता हुआ है, और ये डायरेक्टली और ये देखो इतनी सारी गाड़ी इसके अंदर आ गई, क्या बात है ना। चारों तरफ से पूरे ट्रेन घूम रहा है ना। ओहो अब ये देखो कौन आ रहा है, बाइक आने जा रही है, बाइक अंदर आएगी, और बाइक ये देखो अंदर आ गई है। आने के बाद ये देखो चक्का चारों तरफ से लग रहा है, चारों तरफ से लग रहा है। पहले इसको भी रख देते हैं, चलाएंगे बाद में, लेकिन अब इसको उठा के हमने यूं आया, और ये दूसरी वाली रख के उसके ऊपर यूं रख दिया। इसका तरह से ये पेश हो गया, ये देखो पेश हो गया। आहा ये आप ये गाड़ी इसको भी लेके जा सकती है, सोचो कितना मजेदार है ना। बहुत तो गाइज अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप मेरे को चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए एंड शेयर करिए, जिससे हम रोज वीडियो ऐसी इसी तरह से देखते रहें। ओके बाय बाय बाय।